देखो गाइस, अगर हम बहुत सारे ब्लेडों को मिक्सर ग्राइंडर के अंदर डालकर पीसे तो क्या हम उसे पीस पाएंगे? तो इस एक्सपेरिमेंट को किया एक्सपेरिमेंट किंग नाम के यूट्यूब चैनल वालों ने। तो दोस्तों सबसे पहले हमने इन ब्लेडों को उन छोटी सी डब्बियों में से निकाला, फिर इन सभी ब्लेडों को मिक्सर ग्राइंडर के अंदर डाल दिया। तो दोस्तों अब ये देखना बाकी है कि मिक्सर ग्राइंडर इन ब्लेडों को पीस पाएगा या खुद ही खराब हो जाएगा। ये देखने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ आज जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबा दो, दबा दिया, घंटी भी दबा देना। तो फाइनली गाइस ग्राइंडर का ढक्कन हटाते ही आप ब्लेडों की हालत देख सकते हैं, बहुत ही ज्यादा बुरी हालत है।